हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप देखते हैं, ये है यामा की फसीनो। और इसके अंदर एक दिक्कत आ रही थी, जो कि इसका जो पीछे का व्हील है वो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो सबसे पहले हमने पूछा इन्होंने सर्विस कब कराई थी, तो इन्होंने बोला सर्विस कराया होगा 6 महीने। तो कोई दिक्कत है, 6 महीने हो गए, लेकिन इन्होंने गेयर बॉक्स का तेल चेंज नहीं कराया था। तो इसका तेल चेंज हुए कम से कम 1 साल हो चुका है पूरा। और देख सकते हैं इसका जो नट है ये बहुत ज़्यादा जाम हो चुका है। और इसको खोल लें हम पानी की मदद से, देख सकते हैं ये खुल चुका है अब। और इसे फटाफट खोलते हैं, देख सकते हैं इसे खोलते हैं फटाफट। तो फटाफट निकालते हैं इसको फ्रेंड्स। देख सकते हैं इसका जो 12 नंबर का बोल्ट है ये बहुत ज़्यादा जाम है, तो ये खुल नहीं रहा था। तो ये चाबी की मदद से खोलते हैं इसको, देख सकते हैं इसे राउंड राउंड करके खोलते हैं फटाफट क्लॉकवाइज। जब तक ये नट खोल लें तब तक ये आप अगर वीडियो पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दें, जिससे कि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे स्कूटी, बाइक और बुलेट के बारे में। क्योंकि हमारा पूरा बाइक का चैनल है और हम बाइक के ऊपर ही वीडियो बनाते हैं। और आपको कोई और वीडियो चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में बता सकते हैं कमेंट करके, तो मैं उस चीज़ की वीडियो बना के दूँगा आपको। तो देख सकते हैं ये हमने बोल्ट खोल दिया और हमने नीचे लगा दिया डब्बा ऑयल का। और देख सकते हैं ये इसका ऑयल देख सकते हैं कितना काला हो चुका है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है। और ये ऑयल तो इसका बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल बहुत कम ऑयल निकला है इसके अंदर। इसका ऑयल जो है बहुत लेवल, जो इसका ऑयल लेवल है बहुत कम निकला है। तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये तो इसका ड्रेन का हो गया, और जिस हाथ से ऑयल डलता है वो मैं दिखाता हूँ आपको फटाफट। देख सकते हैं इसका जो रियर शॉकर है इसके बगल में, रियर शॉकर के बगल में देख सकते हैं कितनी मिट्टी भरी हुई है। इसको फटाफट हवा से साफ़ करते हैं, पहले इसको क्लीन करते हैं। क्योंकि इसका वो जो बोल्ट है ऑयल डालने वाला वो दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि ये भाई साहब बिल्कुल सर्विस नहीं कराते, बिल्कुल गाड़ी का ध्यान नहीं देते। देख सकते हैं अब इसका बोल्ट दिखाई देने लग गया धीरे धीरे। तो जैसे नॉर्मल गाड़ी का गेज होता है वैसे इसमें गेज दे रखा है प्लास्टिक का। इसको खोलते हैं प्लास की मदद से फटाफट, देख सकते हैं इसको खोलते हैं प्लास की मदद से फटाफट। तो ये देख सकते हैं इसको फटाफट राउंड राउंड करके खोलते हैं। ये भी इसका बोल्ट बहुत जाम है। और अब हम इसमें दिखाने वाले हैं आपको कि इसमें कौन सा तेल डलेगा, गियर बॉक्स का तेल कौन सा होता है और कौन सा हमें डालना चाहिए। तो इसको फटाफट खोलते हैं और बने रहिए वीडियो में, दिखाता हूँ आपको इसमें कौन सा ऑयल डालना है हमें। तो सबसे पहले तो हमें इसका ये निकालना है, देख सकते हैं गाइस ये बहुत ज़्यादा टाइट है। तो ये पिलास की वजह से ही खोलते हैं हम इसे। दोबारा पिलास ले लिया हमने। खोलते हैं इसे फटाफट। बस ये फ्रेंड्स खुलने ही वाला है, बिल्कुल देख सकते हैं खुलने वाला है और ये खुल गया है। और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि इसका जो तेल है ये देख सकते हैं निकल चुका है। तो सबसे पहले हम लगाते हैं इसका तेल, दिखाता हूँ मैं आपको कितना निकला है। देख सकते हैं इसका जो तेल है बिल्कुल कंडीशन इसकी तेल की बिल्कुल ख़त्म है। इसका तेल जो बिल्कुल कंडीशन ख़त्म हो चुकी है। और इसका बोल्ट हमने निकाल लिया है। सबसे पहले बोल्ट को हम वापस लगा देंगे और फिर मैं तेल डालता हूँ उसमें। तो इसको क्लॉकवाइज टाइट कर देते हैं बोल्ट को फटाफट, जिससे कि हमारा ऑयल लीकेज ना करे। और इसको फ्रेंड्स फुल टाइट करना है हमें, लूज नहीं छोड़ना है इसको। और इसको करते हैं फटाफट टाइट। ये देख सकते हैं रिंग पाने की वजह से इसको टाइट करते हैं। 12 नंबर का बोल्ट होता है इसके अंदर। और टाइट करते हुए याद रखें बोल्ट स्लिप ना हो बिल्कुल भी। तो इसको हमने फुल टाइट कर दिया है, फुल टाइट कर दिया है। और आप चलते हैं फटाफट। इसका जो गियर ऑयल है मैं दिखाता हूँ आपको। जो इसका गियर ऑयल है वो सबसे बेस्ट ऑयल है, मैं दिखाता हूँ आपको भी। इस स्कूटी के लिए वो आपकी हर स्कूटी के लिए बेस्ट है। यामा हो, फसीनो हो, अल्फ़ा हो, चाहे एक्टिवा हो, 3G 4G 5G 6G, जो कोई सी आपकी स्कूटी है तो उसमें गियर ऑयल सबसे बेस्ट जो गियर ऑयल है, जो सबसे बेस्ट गियर ऑयल है वो है स्प्लेंडर का, वो है कैस्ट्रोल का। कैस्ट्रोल का ऑयल सबसे बेस्ट है, बेटर परफॉर्मेंस है। तो यही कैस्ट्रोल का ऑयल